हेलो भाई, डर रहा है क्या? अरे हाँ भाई, मैं तेरे से डर रहा हूँ। तू तो हैकर का बाप है ना। तू मेरे को 1 वर्सेस कस्टम में हराएगा? तेरे बस की बात नहीं है। फोन बजा, पैसे वाला सीन नहीं है। रोल नंबर। हाँ भाई, मेरे को माफ करो, मेरे बस की बात नहीं है तुम्हारे साथ खेलना। चलेगा फिर। हेलो भाई, डर रहा है क्या? चूतिए लोगों, तुम्हारी ऐसी की तैसी। हेलो भाई, डर रहा है क्या? चुप कर मादर चोत।